सुपर स्प्लेंडर BS4 मॉडल है। इस गाड़ी का जब इंजन स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी का इंजन जो है बहुत आवाज़ कर रहा है। तो आज इस वीडियो में आपको ये बताएंगे ये आवाज़ क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है इसको गाड़ी का जो है स्टार्ट करके आप लोग को आवाज़ सुना देते हैं, ठीक है। तो देखा आप लोगों ने जैसे इंजन स्टार्ट करने के बाद आवाज़ जो बहुत ख़राब तरीका से आ रहा है, ठीक है। इसका जो है हाफ इंजन बना हुआ था, ब्लॉक तो देखने में लग रहा है नया है, ठीक है। तो इसका जो है खरा इंजन है, ये गाड़ी जो है खरा इंजन का पिस्टन जो है थोड़ा जो है 19-20 होता है, ठीक है। आप कभी भी जो गाड़ी का हाफ इंजन बनाए फुल इंजन बनाए, पिस्टन ज़रूर चेक करिए। ये गाड़ी का छोटा रहेगा खरा इंजन का। अब बनाने के बाद भी जो है इसका आवाज़ आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ज़्यादा कुछ इसको नहीं करेंगे, सीधा इसका इंजन खोलेंगे, ठीक है। सबसे पहले जो है मैग्नेट खोल के टाइमिंग चेन का स्थिति देखना है, क्या दिक्कत है। सबसे पहले मैग्नेट खोलेंगे, ठीक है। तो ये जो टाइमिंग चेन का जो पूरा जो आवाज आ रहा था टाइमिंग चेन का, टाइमिंग चेन पूरा खोलने के बाद जो है अब एक किक मार के देखेंगे आवाज जो है नॉर्मल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नॉर्मल नहीं आने से इसका जो इंजन खोल देंगे, ठीक है। तो किक मारो किक मारो। रुक जा मारो किक मारो। छोड़ दो। तो दोस्तों देख सकते हो जो अभी जो है टाइमिंग चेन का पूरा जो है पूरा बाहर कर दिया, तभी भी जो इंजन का जो आवाज आना चाहिए नॉर्मल वो आवाज नहीं आ रहा है, ठीक है। इसका जो अभी इंजन खोलेंगे, इसका बाद आपको दिक्कत क्या कहाँ पे दिक्कत है सारा कुछ आपको दिखाने वाला हूँ और करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंजन। तो दोस्तों फाइनली हम लोग जो है इंजन खोल लिए, ठीक है। खोलने के बाद जो है बैरिंग जितना भी है बैरिंग चेक कर लिए, ठीक है। चेक करने के बाद जो पता जो किधर भी जो कोई भी बैरिंग टूटा या हच हो या प्ले हो ऐसा कोई बैरिंग नहीं मिला, ठीक है। मिला तो हमको कहाँ पे क्या बैरिंग मिला, ये देख सकते हो टाइमिंग चेन का ये जो घाट देख सकते हो यहाँ पे, ये घाट जो है 2 घाट टूटा है इसका लिए आवाज आ रहा था टाइमिंग चेन का तरफ से, ठीक है। तो इंजन खोलने के बाद जो है किधर भी फोल्ड नहीं मिला। फोल्ड एक और मिला है, ये आपका कनेक्टिंग रॉड का, ठीक है। तो इसको कनेक्टिंग रॉड या तो रिपेयरिंग कर देंगे या तो क्रैंक शाफ्ट पूरा लगा देंगे, ठीक है। चलिए ये सब रिपेयरिंग करके अब हम आपको ये बताएंगे कि ये इंजन जो है खरा इंजन का पूरा इंजन जो है पूरा पार्ट खुल गया है, ठीक है। खुलने के बाद जो है सब कुछ रेडी हो गया है, ठीक है। अब इसको हम फिटिंग करेंगे, किस तरह फिटिंग करना है सारा कुछ आपको इसी वीडियो में बताएंगे। वीडियो को अंत तक बने रहना और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। सबसे पहले जो है गियर पिनियन होता है, ठीक है। कभी भी इंजन खोले तो गियर पिनियन को आपको अच्छी तरह चेक कर लेना। गियर पिनियन में किधर भी कोई दिक्कत तो नहीं है, किधर भी भांगा तो नहीं है, किधर वॉशर जो है इधर उधर तो नहीं है, ठीक है। सबसे पहले ये आपको चेक करना होता है, ठीक है। इसके बाद जो है सबसे पहले जो है गियर पिनियन जो है ये जो फिटिंग होगा, ठीक है, कैचिंग में, ठीक है। इस पल्ला में फिटिंग होगा, देख सकते हो। ये सबसे पहले जो है गियर पिनियन फिटिंग होगा, ठीक है। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। और आप जो है कमेंट कोई डाउट कोई सवाल या कमेंट कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ठीक है।
तो चलिए सबसे पहले जो है गियर पिनियन जो है फिटिंग करने का तैयारी करें। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो ये जो पिनियन हो गया, ठीक है। इस पिनियन को फिटिंग किस तरह करना है ध्यान से देखना है, ठीक है। स्किप करने से आप लोग थोड़ी समझ पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है पिनियन जो है कुछ ये सब जो है पिनियन कुछ आपको इस तरह सेट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद जो है इस तरह आपको पुश यहाँ पे कर देना है, ठीक है। ठीक है, सॉरी सॉरी, ये जो आप पिनियन देख रहे हो ये
तो जैसे देख सकते हो ये जो है क्लच साइड है। तो क्लच साइड में क्या क्या फिटिंग होगा तो ध्यान से देखना है, ठीक है। सबसे पहले जो है ये दो पिन जो देख रहे हो ये गियर ड्रम में फिटिंग होगा, ठीक है। सबसे पहले इसको फिटिंग करना है। यहाँ पे लगेगा, ठीक है। ये पिन दो ठो लगता है, दो ठो यहाँ पे लगा देना है। इसके बाद जो है ये फिटिंग होगा, ठीक है। ये फिटिंग किस तरह होगा, इस तरह फिटिंग होगा, ठीक है। और जो ये घाट देख रहे हो ये घाट जो देख रहे हो इस तरफ रहेगा, ठीक है। यहाँ पे इस साइड रहेगा, ठीक है। ये घाट इस साइड रहेगा, ठीक है। तो इस तरह आपको फिटिंग कर देना है, ठीक है। हो गया। इसके बाद जो है आपको गियर डॉक लगाना होगा, ठीक है। देख सकते हो गियर डॉक, एक वाशर नीचे रहेगा, ठीक है। ये तरफ रहेगा वाशर और ये तो नट ऑलरेडी है ही, ठीक है। देख सकते हो कोई कोई में ऐसा नट नहीं रहता, ठीक है। तो आपको इस तरह लगा देना है। इसके बाद जो है आपको इस तरह फिटिंग कर देना है। इस जगह में फिटिंग करना है, ठीक है। तो फिटिंग करते हैं। इसके बाद इसको फिटिंग करके टाइट करना है, ठीक है। इसके बाद जो ये आप गियर शेप देख रहे हो इसमें एक बूश रहता है। बूश जो है ये बूश है, ठीक है। इसमें इसे सेट कर देना है। ये सब फिटिंग करके इसको नट नहीं लगाना है, ठीक है। इसके बाद जो है इसको इस तरह आपको फिटिंग कर देना है, ठीक है। ये फिटिंग हो गया। इसके बाद जो है ये नट लगेगा, यहाँ पे फिटिंग हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे फिटिंग कर देना है। इसको टाइट करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है ये प्लास्टिक का है, ठीक है। देख सकते हो किस तरह है। आपको इसको इस पोजीशन में छोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको इसके बाद जो है आपको किक का पिनियन लगाना होगा, ठीक है। किक का पिनियन आपको इस तरह लगा देना है। इसके बाद जो है आपको इसका ग्रुप जो है घाट उट इसका नहीं रहता, ठीक है। आप किधर भी लगा सकते हो, ऐसे करिए, ठीक है। इस तरह आपको लगा देना है। इसके बाद इसको घुमा देना है इस तरह। इसको ऐसे करके फिटिंग कर देना है। इसके बाद जो है ये बूश हो गया, ठीक है। प्लास्टिक का बूश है, आपको इसमें फिटिंग कर देना है ऐसे करके। हो गया इसका कंप्लीट, ठीक है। इसके बाद जो है आप देख सकते हो यहाँ पे और एक लॉक है, ठीक है। ये लॉक लगता है इस जगह पे, लगता है क्रैंक सा क्रैंक में, ठीक है। आपको दिखा देते कहाँ पे लगता है। ये जो आप यहाँ पे होल देख रहे हो, यहाँ पे ये लॉक ये होल पे लगेगा, ठीक है। इसको सावधानी लगाना पड़ेगा, थोड़ा भी गड़बड़ हुआ तो चला जाएगा, इंजन के अंदर में चला जाएगा, ठीक है। इसको सावधान से लगाना है। देख सकते हो नोस प्लस का मदद से इसको लगाना है, ठीक है। थोड़ा भी गड़बड़ हुआ तो गड़बड़ा जाएगा पूरा, ठीक है। इसके बाद जो है आपको ये पिनियन हो गया, ये पिनियन लगाना है, ठीक है। ये पिनियन लगाना है आपको। किस तरह लगाना है पिनियन, ये यहाँ पे एक घाट आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे घाट होगा, ये घाट वाला जो है ऊपर आएगा, ठीक है। इस तरह, ठीक है। ये मोबिल पंप का पिनियन हुआ, ठीक है। आपको इस तरह लगा देना है।
मोबिल पंप का पिनियन हुआ, ठीक है। इसके बाद जो है आपको ये बुश फिटिंग होगा, ठीक है। हो गया फिटिंग। इसके बाद जो है एक ठो और लॉक है, आपको वो और लॉक जो है वो लगाना होगा। ये लॉक है, ठीक है। ये लॉक इस जगह पे लगेगा, ठीक है, इस जगह पे। इसके बाद ये हो गया पिनियन, ठीक है। उल्टा सीधा इसमें नहीं रहता पिनियन, आप किधर भी लगा सकते हो, ऐसे भी लगा सकते हो, ऐसे भी लगा सकते हो, ठीक है। इसको आपको ऐसे करके फिट करना है। हो गया फिट। इसके बाद जो है हाउजिंग का दो बूथ है, ठीक है। इधर में वॉशर नहीं लगेगा, ठीक है, ये बूथ पहले लगेगा। इसके बाद ये बूथ लगेगा। इसके बाद जो है हाउजिंग लगेगा। हो गया हाउजिंग फिटिंग। इसके बाद जो है आपको एक वॉशर यहाँ पे देगा, ठीक है। ये वॉशर लगेगा, ठीक है, पतला वॉशर है, एक यहाँ पे लगेगा। इसके बाद जो है क्लच प्लेट जो है फिटिंग करेंगे, ठीक है। तो देख सकते हो आप, क्लच प्लेट जो है फिटिंग करना है, ठीक है। तो क्लच प्लेट जो है एक प्लेट ऐसे लगेगा। इसके बाद प्रेशर प्लेट, इसके बाद क्लच प्लेट, इसके बाद प्रेशर प्लेट, फिर एक क्लच प्लेट। ऐसे करके आपको फिटिंग करना है, ठीक है। एक क्लच प्लेट तो एक प्रेशर प्लेट, ऐसे करके फिटिंग कर देना है। इसके बाद क्लच सेंटर लगाना है, ठीक है। क्लच सेंटर का जो है हॉल आपका इस तरह रहेगा, ठीक है। ये यहाँ पे घाट है, एक यहाँ पे घाट है, दोनों को मिला के इसे फिटिंग कर देना है, ठीक है। ये हो गया फिटिंग, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वॉशर तो लगा है, इसके बाद इसको फिटिंग कर देना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको फिटिंग करने के बाद यहाँ पे जो बाकी सब जो है फिटिंग करके आपसे मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद ये फिल्टर आपको भूलना नहीं है, ठीक है। कभी भी इंजन खोला है तो फिल्टर जो है नया लगा देना है, ठीक है। और फिल्टर जो है इस पोजीशन में लगा देना है, ऐसे करके लग गया। इसके बाद क्लच प्लेट सब फिटिंग करके आपसे मिलते हैं, ठीक है। क्लच प्लेट फिटिंग करने के बाद जो है वाशर में आप लोग कन्फ्यूजिंग हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। कि वो जो आप देख रहे हो मोटा वाला वाशर, ये आपका यहाँ पे लगेगा, ठीक है। और पतला वाला वाशर जो है आपको इस जगह पे लगेगा, ठीक है। मोटा वाला इस पे, पतला वाला इस पे, ठीक है। इसके बाद जो है मैग्नेट साइड का जो है 3 लॉक रहेगा, बैरिंग का लॉक, ठीक है। बैरिंग का लॉक किस तरह लगाना है देख सकते हो, नट बोल्ट। बैरिंग का लॉक हो गया आपको यहाँ पे ऐसे करके फिटिंग करके और ऐसे करके लगा देना है, ठीक है। ऐसे करके और इधर में बैरिंग का मेन हो गया, बैरिंग का जो है ना इसको लॉक हो गया, इधर उधर होने नहीं देगा, ठीक है। हर सुपर गाड़ी में आपको ये लॉक मिल जाएगा, ठीक है। ऐसे करके फिटिंग कर देना है। तो दोस्तों जैसे कि ये देख सकते हो, ये जो रिंग हुआ, रिंग फिटिंग मेन जो है ब्लॉक का रिंग जो फिटिंग करने का सबसे बड़ा बात होता है, ठीक है। इसमें आपको बता देता हूँ रिंग किस तरह आपको फिटिंग करना है, ठीक है। ये जो है किधर जा रहा है, एक आपको जो है रिंग, ये पिस्टन हो गया, ठीक है, पिस्टन हो गया, ठीक है। ये एक नीचे जा रहा है, ऐसे करके दाबना है, ठीक है। ऐसे नीचे जा रहा है। एक रिंग जो है ऑयल प्रेशर का ऐसे नीचे का लगाना है, और दूसरा जो एक ठो है एक ऊपर जा रहा है, देखो कैसे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ठीक है। और ये नीचे जा रहा है, ठीक है, नीचे तरफ एक ऊपर का तरफ में, ठीक है। ऐसे करके लगाना है। तो फिटिंग कैसे करना है, सबसे पहले जो है
हीरो का हीरो बाइक का पिस्टन का रिंग कभी भी फिटिंग करना है तो वो तो आपको ये जो है एन जो आप देख रहे हो एन एन हमेशा रहेगा कार्बोरेटर साइड में, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हो ये छोटा हो गया, ये बड़ा हो गया, ठीक है। बड़ा वाला कार्बोरेटर साइड, और इसको लगाना है किस तरह, ये जो यहाँ पे रहेगा, हम्म, इसको जो है ये घाट रहता है यहाँ पे, ठीक है। दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं दिख रहा है। इसको एम बनाना है, डब्लू नहीं बनाना है, ठीक है। एम बनाना है इस तरह, ऐसे करके फिटिंग करना है। होल इस होल में रखना है, ठीक है। ये इस होल का बराबर में रखना है इसको। इस बीच में रखना है। इसके बाद जो है ऊपर जा रहा है एक तो, इसको ऐसे घुमा के ऐसे करके लगाना है यहाँ पे एक साइड, एक नीचे तो एक ऊपर करना है, ठीक है आपको। इसको जो यहाँ पे जो है एक इधर में देना है, दबा के देखना है, एक नीचे करना है एक ऊपर करना, आद रहे हमेशा, ठीक है। ये देख सकते हो, ये ऊपर जा रहा है एक, इसी का सीधा हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। ऊपर कर रहा है, ठीक है, ऊपर जा रहा है। ठीक है। इसके बाद 2 नंबर जो है इस जगह पे लगाना है, इस जगह पे। 1 नंबर जो है इस जगह पे लगाना है, ठीक है। इसके बाद फिटिंग कर देना है। तो फाइनली इंजन बना लिए, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो ये हो गया रोलर बेरिंग हो गया, ठीक है। ये जो आपको सुपर खरा इंजन का कभी भी फिटिंग करे तो ये बेरिंग जरूर लगा दें। इसका जो आवाज़ जो है बहुत चेंजिंग टाइमिंग चेन का तरह आवाज़ आता है। ये बेरिंग जो है दागी रहने से आपको लगाना जरूरी होता है। अभी जो इंजन फिटिंग करने के बाद जो है आवाज़ आप देख सकते हो किस तरह आ रहा है। तो देखा इंजन का आवाज़ जो है तो परफेक्ट अच्छा बन गया है, ठीक है।